आप मुझे समझ में नहीं आ रहा, आप पिछले वीडियो देखिए मेरे पहले के। जन्माष्टमी आप सभी को। तो इनके जो फ्रेंड आए हैं वो चले गए हैं, नाश्ता वास्ता हो गया, चाय हो। उनके 2 बच्चे हैं, मानवी और बच्चे मिलके पूरा धूम मचाए थे और अभी वो निकले। तो एक्चुअली उन लोग को रूम देखना था ना, तो इस अपार्टमेंट में रूम खाली है, इसलिए वो लोग आए थे देखने। और एक बहुत अच्छी बात है, हमारे घर के पास ही थिएटर है, बहुत पास। तो वो लोग मूवी देखने जाने वाले हैं। उनका 6:30 टाइम है मूवी का, तो वो निकल गए। अभी 6:20 हो रहा है, पास में 5 मिनट का रास्ता है। हेलो, कैसी हो गई? सही में गर्मी में क्या हाल बताऊँ। और जो हमारा हॉल वाला एसी है ना, वो अजीब ही है, पता नहीं क्यों बहुत ठंडा नहीं करता है। एसी ठीक है, आई थिंक ये जो डोर है ना, जैसे इधर एक रूम है, बेडरूम है, किचन, वो सब तो उन दोनों रूम का तो मैं डोर क्लोज कर दी थी, लेकिन किचन में डोर नहीं है, तो खुला खुला है ना, इसलिए शायद ये हॉल जो है ये ठंडा नहीं करता है। यहाँ मैं अपना फेवरेट सीरियल देख रही हूँ, तारक मेहता का उल्टा चश्मा। किसको किसको पसंद है कमेंट करके बताइएगा। और मेरी मंदिर देखिए कितनी सुंदर लग रही है, आपको देखो। और अभी मैं ड्रेस चेंज कर ली, क्लीन कर दी, सारा सामान हटा दी। और अभी एक और फ्रेंड आ रहे हैं अपने बच्चे के साथ, बेबी के साथ। तो अभी देखते हैं, शायद उनकी वाइफ भी आएंगी, तो फिर चाय वाय मैं बनाऊँगी, नाश्ता बनाऊँगी। और मैं सोच रही हूँ बाहर आज चले जाए, हम लोग खाना वाना खा के आ जाए। देखिए अगर उनकी वाइफ आएगी तो प्लान बनाएंगे। और किसको किसको तारक मेहता पसंद है कमेंट करके बताना, मुझे बहुत पसंद है। मैं दिन भर देख सकती हूँ तारक मेहता, दिन भर, अगर मुझे टाइम मिले तो। और हाँ, एक बात मुझे आप लोगों से बोलनी है। मुझे समझ में नहीं आ रहा, आप पिछले वीडियो देखिए मेरे पहले के। ये मैं ऐसे मोबाइल रख के बात करना ना, मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, मेरा हाथ दर्द हो जाता है। ऐसा ठीक है? हाँ। अरे टीवी ना दिख जाए। तो ये बोल रही थी कि हाँ, आप लोग मेरा पुराना वीडियोस देखोगे ना, उस पर अच्छे खासे 100+ व्यूज़ आते थे। पता नहीं कुछ महीनों से, 2-3 महीनों से क्या हो गया है, मेरे बिल्कुल वीडियोस पे व्यूज़ नहीं आ रहे हैं। 50-60, बताओ, ये भी कोई व्यूज़ है? इसके लिए मैं इतना मेहनत क्यों करूँ? मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है, लगता है कि नहीं बनाऊँ। और पसंद भी मुझे यूट्यूबर बनना है, मुझे बहुत पसंद है, मैं यूट्यूबर बनना चाहती हूँ। लेकिन अगर ये सिचुएशन रहा तो कोई कैसे यूट्यूबर बनेगा? क्या यार, बिल्कुल व्यूज़ नहीं आते। आप जाके देखो मेरे लास्ट 1 मंथ, 2 मंथ, 3 मंथ का वीडियो, 50-60 बस ऐसी, कुछ पे 90। और उससे पहले का देखोगे आप तो 200-300 ऐसे व्यूज़ आते हैं। व्यूज़ जब देखती हूँ ना, तो मैं बिल्कुल मन नहीं करता वीडियो डालने का। एक तो इतना मेहनत करो और उसके बाद व्यूज़ आएगा 50-60 भी नहीं जाता है। गॉड, आप लोग बताओ क्या करूँ, क्या करना चाहिए? और कुछ कमी है तो भी बताओ कि वीडियो में क्या कमी है। और मेरे हस्बैंड और मानवी नीचे गए हैं, उनके फ्रेंड आने वाले हैं तो उनको लेकर ही आएंगे। और आज क्या हो गया कि मैं भूल गई, और आधा आधा नहीं, आधा से थोड़ा कमी, बहुत मतलब बहुत ज़्यादा दूध गिर गया, पूरा गैस जो स्लैब होता है सब खराब हो गया, इसको क्लीन की। और इतनी गर्मी। मैं 2 ही लाइन में जाना चाहती हूँ, एक टीचिंग की लाइन में, एक यूट्यूबर बनना चाहती हूँ। मुझे टीचर बनना बहुत पसंद है, मैं टीचर रही भी हूँ, मैं कुछ साल टीचिंग की हूँ। और उसके बाद मान लीजिए हुई तो बंद कर दी, और अब यूट्यूबर। मुझे लगता है लेडीज़ के लिए, मुझे लगता है यूट्यूबर होना, अगर वो यूट्यूबर बन जाती है तो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है। घर भी देख लो, अपने बच्चे को टाइम भी दे दो, अपने मतलब कि जैसे आप जॉब अगर करना चाहते हो, कुछ अर्न करना चाहते हो, अपने पैरों पर खड़ा होना चाहते हो, तो यूट्यूबर मुझे एक लेडीज़ के लिए सही लगता है। ऐसा नहीं कि जॉब सही नहीं है, ऐसा मैं नहीं बोल रही हूँ, क्योंकि मेरा क्या है, मैं अभी मानवी के साथ ही रहना चाहती हूँ, उसको टाइम देना चाहती हूँ। ऐसा नहीं कि बहुत सारे स्कूल से मुझे कॉल आते हैं कि आप ज्वाइन कर लीजिए, लेकिन मुझे नहीं करना है, क्योंकि अभी मानवी बहुत छोटी है। जब तक वो
अभी कितने बहुत छोटे क्लास में है, जब तक वो 3rd 4th 5th क्लास में ना चल जाए मैं ऐसे टीचिंग वीचिंग ज्वाइन नहीं करने वाली हूँ। तो इसलिए मैं सोचती हूँ ना कि मैं एक बहुत बड़ी अच्छी यूट्यूबर बन जाऊँ, वो सही रहेगा। मानवी के साथ भी रहूँगी, घर भी देख लो और अपना काम भी। लेकिन मुझे ना लगता है कि ऐसे 50 60 40 व्यूज़ आएंगे तो कैसे कोई यूट्यूबर। तो बताना कि क्यों मेरे चैनल पे व्यूज़ नहीं आ रहे हैं और क्या करनी होगी बता दो कि मैं उस पर ध्यान दूँ। वालों से पूछ ली कि क्या करूँ तो सब लोग बोलेंगे बंद ही कर दो। लेकिन हाँ, इसके साथ जैसे बहुत लोग मुझे ये भी बोलते हैं कि अगर तुम परेशान नहीं हो रही हो यूट्यूब पे काम करके, जैसे बहुत मेहनत तो है ना, वीडियो बनाना, उसको एडिट करना, ये सब तो है, मेहनत तो है, तो अगर इन सब चीज़ों से परेशान नहीं हो रही हो और अगर 60 ऐसे व्यूज़ आ रहे हैं तो फिर टेंशन लेने की बात नहीं है, क्योंकि तुमको इंटरेस्ट भी है और तुमको कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है तो फिर डालती रहो जब टाइम मिले। तभी ये नहीं कि वीडियो डालने के लिए परेशान हो रही हो, अगर ऐसा कुछ नहीं है तो फिर 60 व्यूज़ आ रहे हैं तब भी तुम लगी रहो, मेहनत करती रहो, आगे हो सकता है तो अच्छा रिजल्ट आए, लेकिन मुझे तो नहीं लगता है। तो ये बात सही है कि अगर मैं वीडियो अपलोड करने में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है, वीडियो बनाने में प्रॉब्लम होती है लेकिन ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा हेडेक है, तो फिर यूट्यूब मैं ऐसे आगे कंटिन्यू कर सकती हूँ। लेकिन अगर मेरे साथ ये प्रॉब्लम है कि मैं बहुत परेशान हो रही हूँ और टेंशन ले रही हूँ, मुझे बहुत प्रॉब्लम हो रहा है, उसके बाद 60 70 40 व्यूज़ आ रहे हैं, तो ये फिर गलत है। फिर इसके लिए सोचने में मेहनत है, हर काम में टेंशन है, तो थोड़ा बहुत टेंशन तो होता ही है, लेकिन ठीक है करते हैं जब तक होता है। ओके फ्रेंड, बहुत बातें कर ली, मिलती हूँ बाद में, देखते हैं कंटिन्यू करूँ कि ना, या फिर अगर छोटा वीडियो रहेगा तो नेक्स्ट डे का वीडियो भी ट्रैक करूँगी, अदरवाइज यही मैं एंड कर रही हूँ वीडियो। बाय बाय।